क्या आप तनाव, नींद की कमी या सांस की कमजोरी से परेशान हैं तो आज से ही आदि मुद्रा का अभ्यास करें। बस अपने अंगूठे को हथेली के अंदर मोड़ें और बाकी अंगुलियों से हल्के से बंद कर लें। अब आराम से बैठकर गहरी सांस लें और धीरे धीरे सांस अंदर और बाहर करें। ये मुद्रा आपके फेफड़ों को मजबूत बनाती है, सांस लेने की क्षमता बढ़ाती है और शरीर में ऑक्सीजन लेवल को बेहतर करती है। साथ ही नींद बेहतर लाने, थायराइड को बैलेंस करने में भी मददगार साबित होती है। तो आज से ही ट्राई करें और अपने शरीर को नेचुरल एनर्जी प्रदान करें। जय श्री श्याम।